Okay, can we start, Pratik? So you got call for DRDO, right? Yes, sir. Okay, so can you start with your brief introduction? Yes, sir. Good morning, sir. So my name is Pratik Singh. There are like okay, sir. I'm starting again, sir. Yes. So good Yeah. morning, sir. So my name is Pratik Singh. About my family background, there are 5 members: my father, mother, and 2 sisters and me. My father is a farmer and my mother is a housewife. Because of their hard work, I am currently here. And about my educational background, I have completed my 10th and 12th in first division from Lucknow. And after that, I have pursued my graduation in electronics and communication from Kite Group of Institutions, Ghaziabad. And about my final year project, I have done my final year project on smart radar glasses, which was for blind people to enable them to sense their surrounding more effectively with the help of vibrations. And after my final year, I have worked in Cognizant for 9 months. After that, I have, due to my keen interest in research work, research area, and electronic devices circuits, I have started preparing for competitive exams for like GATE and DRDO. Okay, so when did you graduated? I graduated in 2021. So after that, you told me that you have worked with the Cognizant, right? Yes, sir. Okay, for a good 9 months you worked there, right? Yes, sir. Okay, so there you were on under training only, or you were also assigned with some project also? So actually, there was 6 months training, which was not included in the experience. But after that, I have worked 9 months. Okay, 6 month total training including plus 9 months. total you have worked 1.5 You have year, worked right? 1.5 years. Yes, sir. Yes. Okay, fine. So tell me, Mr. Pratik, what was your biggest learning from your period in Cognizant? Sir, I have learned many things. One of them is like professional etiquette, how we can interact with how we can interact professionally with our clients and make something happen regarding a project and regarding a meeting and solving a doubt, all those things. Okay, And so I have also, yes. can you tell me in brief, Can you tell me in brief? basically what Cognizance are into? What is the company basically? What kind of services they deal into? Is it a service-based company or product-based company? Sir, it is a service-based company. It provide services to a different company. So the project in which I was enrolled, it was for company AT&T Communication, which was based in US. We were working on their telecom softwares on through VMware. Which telecom software you have used? Sir, HP Quality Center and VMware, we were using there like for So platform and what was the final output of your work? What was the final outcome of your role in that software? so I was responsible for functional and performance testing of the network. So let's say we have a router and the router is not working properly or we are not getting any signal. So my work is to analyze the data we are getting from that router and knowing when that data was lost and what is the main cause of it. Okay, what do you mean by the router? What does this term router means? Sir, router is basically providing routes for data to flow in or flow out So with the on what shortest basis the possible. devices are connected to router? Is there any, address? Is there any, some configuration? Is there any, specific categorization or arrangement, which makes sure that, okay, this device is connected to this router. Yes, sir. So all routers have their own IDs. What we call that ID? Okay. Sorry, sir, I cannot recall that. Okay, so
You also have done some project you were telling me related to smart radar glasses, right? Yes, sir. Okay, so why you decided to do this project? Any specific reason? Or have you done some literature review related to this or before starting this project? Actually, sir, I have read some article in my third year regarding like the challenges of faces. There are many challenges faced by blind people. Like they are not able to do day-to-day things properly. So they are facing my main motive was to provide them a easy life. So that was my main motive to pursue this project. Okay, so yes, tell me, you know, when you are making some, you know, existing system or existing basically, you know, kind of model or a kind of technology, you want to make it a bit smarter, right? Or any of the equipment. So then there are the use of some algorithm. Have you used any algorithm? No, sir. No algorithm. What is the meaning of smart? In what sense they were smart? Sir, it was smart in a sense that it will detect something that is coming, and it will tell the user about it with the help of vibrations, with the magnitude of vibrations, so that the user will get to know that something is near or far. But if we talk about, let us suppose, if I use your smart glasses in outdoor environment, there can be external environmental disturbances, there can be vibration effect because of those also. Then do you think that this will work? No, sir. So, sir, what was my project was basically like we were using an infrared sensor and we were using mini vibrating motor and an Arduino Uno, nano Arduino Uno. So, okay, which IR sensor you used? Sir, VL53L1X sensor. Sir, it was infrared sensor, LiDAR sensor. Basically, it was a LiDAR sensor. On what principle does it work? Sir, it was light emitting and ranging. It is similar to the principle of sonar. No, what is the principle? Tell me the principle, no? So, the principle is that whenever the principle of sonar is that whenever we send sound in underwater and whenever there is a rock, then when the sound hit the rock, it revert and it come back. The total time taken will. What is the name of this principle? Sir, sonar, sir. Okay, so you mean to say your IR sensor also work on the same principle? I am asking about the working of IR sensors. On what basis IR sensor work? Sir, IR sensor work on LiDAR principle only. LiDAR, it is similar to sonar only. So it is light emission and ranging. Light in detection and ranging, sorry. What range of wavelength light they emit in your project? What sensor you used? Sir, we have used, sir, VL53L1X sensor. So can you tell me range of wavelength? See, obviously light can be characterized in terms of its parameter, right? Can you tell me its range? Sir, it was greater than 700 nanometers. The wavelength was greater than 700 nanometers and smaller than 800. Okay, what are the subjects you are comfortable with? You have studied in your engineering. I'm comfortable in electronic device and circuit, control system, and analog communication. Okay, analog communication. Have you heard about PLL? Yes, sir. Phase lock loop. Yes, sir. What is it? What is the application? Sir, it is used for detection of FM signal. Can you draw the block diagram of PLL? Yes, sir. Okay, draw it, please.
Sir. Okay, I'm not Okay, able to read. read I'm not able clearly. to. What is first one? Sir, लो पास फिल्टर सर. सर इट वाज इनपुट फ्रीक्वेंसी. लगता है तुमको सही बनाया था। एक बार देखो अपना डायग्राम सही बनाया क्या? अच्छा, आपने बोला कि इसको एफएम डिटेक्शन के लिए यूज करते हैं, तो पीएम डिटेक्शन के लिए इसको यूज नहीं कर सकते हैं? सर कर सकते हैं सर. सर कुछ चेंजेस करने के बाद हम लोग इसे पीएम के लिए भी यूज कर सकते हैं. क्या चेंजेस? सर सर ओके सर गिव मी 1 मिनट. हाँ, आप अपनी कॉपी पे पीएम और एफएम का मॉड्यूलेशन इक्वेशन लिख सकते हो? यस सर. हाँ, लिखिए प्लीज। सर ऊपर वाला आपने लिखा पीएम का, नीचे वाला आपने पीएम लिखा एफएम का। तो बताओ, अब जब आपको इक्वेशन पता है तो बताओ क्या चेंजेस कर सकते हैं? सर हम लोग एक इंटीग्रेटर, अगर हमें फेज मॉड्यूलेशन करना है तो सर एक हम लोग डिस्क्रिमिनेटर लगा देंगे तो हम लोग डिमिनेटर। पीएम डिटेक्ट कर सकते. अच्छा ठीक है, पीएम डिडक्शन लगा दिया आपने, उसके बाद क्या करोगे? सर फॉर डिटेक्शन ऑफ पीएम सर अच्छा मुझे ये बताओ, वीसीओ मुझे ये आपने बताओ लिखा, इसमें वीसीओ ये आपने वीसीओ क्या लिखा होता है? सर वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर सर. क्या मतलब होता है इसका? क्या रोल क्या होता है इसका? काम क्या होता है इसका? पर्पस क्या है इसका? क्या करता है? सर इट इट बेसिकली रिस्पॉन्सिबल फॉर फ्रीक्वेंसी वेरिएशन. कैसे? वही पूछ रहा ना, आपने बोला, देखो आपने बोला कि ये डिटेक्ट करता है एफएम डिटेक्ट सिग्नल, करता है ठीक है? एफएम तो सिग्नल. आपने एफएम डिटेक्शन का जो सिस्टम सेटअप बनाया उसमें एक वीसीओ यूज करा है, ओके? तो यस सर. बेसिकली क्या करेगा यहाँ पे, ये क्वेश्चन है मेरा। सर सो लेट्स से वी हैव अ फ्रीक्वेंसी ऑफ हाई हाई वी हैव हाई फ्रीक्वेंसी देन सर मेरे को ये वीसीओ बताओ, विल वीसीओ का इनपुट क्या होगा, वीसीओ का आउटपुट क्या होगा? सिंपल ब्रीफ में बताओ मेरे को। एक वीसीओ डिवाइस है ना, एक तरह से एक एलिमेंट होगा, कोई परफॉर्म कर रहा होगा टास्क, ठीक है? उसका इनपुट क्या होगा, आउटपुट क्या होगा, वो बताओ मुझे। सर आई कैन नॉट रिकॉल दैट करेक्टली. अच्छा, आपने ईडीसी भी एक अपना फेवरेट सब्जेक्ट बताया, राइट? इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस। वरेक्टर डायोड पढ़े हो वहां यस पे? यस सर. वरेक्टर डायोड क्या होता है? सर वैरेक्टर डायोड इज वोल्टेज वेरिएबल इज बेसिकली यूज्ड एज वोल्टेज वेरिएबल कैपेसिटर व्हिच इज यूज्ड अंडर रिवर्स बायस. सो अच्छा, इट अब एक सर काम एक काम करो, अब एक अब काम एक करो सर्किट बनाओ अपनी कॉपी पे, एक वेरिएबल कैपेसिटर बनाओ, उसके पैरेलल में एक ओके इंडक्टर सर. लगा दो, टैंक सर्किट बना दो। मतलब इंडक्टर लगा दिया. ओके सर. इसका रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी क्या होगा, 1/2 पाई √LC, कुछ ऐसा होगा? यस सर. अगर मैं सी को यस वेरी सर. करूंगा तो ये फ्रीक्वेंसी वेरी करेगा? यस सर करेगा. सी को तुमने बोला पहले, कैसे वेरी करेंगे? वोल्टेज को वेरी करेंगे तो सी वेरी होगा वरेक्टर डायोड में। यस सर. क्या कुछ अब वीसीओ से रिलेट कर सकते हो? वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेशन, ऑसिलेशन को कंट्रोल कर रहा वोल्टेज, वोल्टेज को तुम वेरी कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग ऑसिलेशन का रेट चेंज होगा, कुछ ऐसा कुछ कंक्लूजन? अब आइडिया मिल रहा है कुछ कि नहीं? यस सर. यस सर. ओके, यस सर. सैंपलिंग और क्वांटाइजेशन में क्या फर्क होता है?
सर सैम्पलिंग इज अ प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ एनालॉग सिग्नल इनटू डिजिटल मेरे पास सिग्नल एक सिग्नल है, एक और मेरे पास वाई एक्सिस है, एक मेरे पास एक्स एक्सिस है, ठीक है। वाई एक्सिस यस में सर लेट अस सपोज मेरे पास आपके पास एम्पलीट्यूड आ गया, एक्स एक्सिस में आपके पास टाइम वेरिएबल आ गया। अब मैं उसी सिग्नल को एक मैं सैम्पलर से दे रहा हूँ, एक मैं क्वांटाइजर से दे रहा हूँ, तो आउटपुट पे क्या क्या चेंजेस आएंगे सिग्नल की एम्पलीट्यूड में, टाइम में, मुझे इस तरह में बताओ सैम्पलिंग और क्वांटाइजेशन में क्या फर्क होता है। सर एम्पलीट्यूड सर क्वांटाइजेशन में सर एम्पलीट्यूड होता है सर, वो अप्रोक्सीमेट कर दिया जाता है थ्रू डिफरेंट क्वांटाइजेशन लेवल। तो और क्या सर बोलूंगा मैं, सैम्पलिंग क्वांटाइजर के बाद जो में एम्पलीट्यूड होगा वो डिस्क्रीट आएगा नेचर में कि कंटिन्यूअस आएगा नेचर में? सर डिस्क्रीट होगा सर, अच्छा, सैंपलिंग के बाद, सर वो भी डिस्क्रीट होगा सर। सैंपलिंग के बाद भी एम्पलीट्यूड डिस्क्रीट में आएगा कि टाइम डिस्क्रीट में आएगा? सर एम्पलीट्यूड डिस्क्रीट में आएगा सर, सॉरी ओके ओके सर सॉरी सर, क्वांटाइजेशन के बाद सर एम्पलीट्यूड सर आपका डिस्क्रीट में आएगा और टाइम भी डिस्क्रीट में ही रहेगा। और सर क्या कहते हैं सैम्पलिंग में आपका टाइम डिस्क्रीट में रहेगा और जो एम्पलीट्यूड है वो क्या कहते हैं नॉन डिस्क्रीट भी रह सकता है। कंफ्यूज क्यों हो रहे तुम, मुझे ये कंफ्यूज बताओ, क्यों हो रहे बोले तुम सर? मुझे ये बताओ। सर एक्चुअली सर मैंने सर एनालॉग लास्ट प्रेफरेंस इसलिए रखा था क्योंकि उतना स्ट्रांगली प्रिपेयर नहीं कर पाया था मैं ईडीसी ओके, और तो ईडीसी भी तो आप वरेक्टर डायोड वाला आप वीसीओ में यूज नहीं कर पाए। ओके फाइन, नो इशू, लेट्स मूव टू योर सेकंड सब्जेक्ट वाज कंट्रोल, राइट? यस सर। ओके, मुझे एक बात बताइए, आपके पास एक सिस्टम है, ठीक है, यस सर यस उसका सर टाइम कांस्टेंट का क्या मीनिंग होता है? व्हाई टाइम कांस्टेंट इज इंपॉर्टेंट? क्या टाइम कांस्टेंट नेगेटिव हो सकता है? नहीं सर, बिकॉज टाइम कांस्टेंट की यूनिट सर टाइम होती है और बेसिकली टाइम कभी नेगेटिव पॉसिबल ही नहीं है। तो क्या मतलब हुआ इसका, अगर मेरे पास अनस्टेबल सिस्टम है तो हम ये बोल सकते हैं कि जो अनस्टेबल सिस्टम है उनका टाइम कांस्टेंट नेगेटिव होता है, कुछ ऐसा बोल सकते हैं कि नहीं? सर अनस्टेबल सिस्टम के लिए सर टाइम कांस्टेंट डिफाइंड ही नहीं हो सकता क्योंकि वो अनस्टेबल हैं और उनकी क्या उनके डिफरेंस बारे क्या में हम होता है प्रिडिक्ट स्टेबल स्टेबल और अनस्टेबल सिस्टम में, क्या डिफरेंस होता है? सर स्टेबल स्टेबल सिस्टम सर बाउंडेड इनपुट पे सर बाउंडेड आउटपुट ही देते हैं और अनस्टेबल सर अनबाउंडेड आउटपुट देते हैं ये तो जो आपका एक मैथमेटिकल डेफिनेशन होगा ना, मतलब आप रियल वर्ल्ड प्रैक्टिकल में कोई मीनिंग बताओ, क्या मतलब डिफरेंस होता है स्टेबल और अनस्टेबल में? सर स्टेबल में सर सर स्टेबल सिस्टम इज आप अभी रूम में बैठे हो? आप अभी रूम में बैठे हो यस सर तो पंखा एसी चल रहा है? यस सर। क्या है, पंखा है कि एसी है? तो सर पंखा है सर। पंखा अगर आपको अच्छी हवा दे रहा है जो आपको चाहिए तो वो काम कर रहा है, तो वो स्टेबल हुआ कि अनस्टेबल हुआ? सर स्टेबल हुआ सर। सर अगर पंखा चल आई रहा है बट कैन वो अच्छी हवा नहीं दे रहा, गर्म हवा दे रहा, फिर क्या वो स्टेबल हुआ कि अनस्टेबल हुआ? सर वो अनस्टेबल हो सकता है सर, लेकिन डिपेंड करता है सर हमें हवा कैसी चाहिए। सर एक्चुअली सर स्टेबल सिस्टम इज समथिंग हुज नेचुरल रिस्पॉन्स, हुज नेचुरल रिस्पॉन्स डिक्रीजेस सॉरी हुज नेचुरल रिस्पॉन्स डिक्रीजेस व्हेन टाइम रिस्पॉन्स इन के स्टेडी स्टेट। रिस्पॉन्स मैथमेटिकली मत बताओ, जनरली बताओ, मैथमेटिकल तो बहुत सारी डेफिनेशन आ जाएंगी, ठीक है, पोल्स यहाँ लाई कर रहे हैं, रिस्पॉन्स ये फॉल्स कर रहा है, वो मैथमेटिकल तो बहुत सारी डेफिनेशन है, वो तो तुमने ओरिजिनल एक सर डेफिनेशन दे ही दी, बाउंडेड इनपुट के लिए बाउंडेड आउटपुट है, तो सारे इन्फ्रेंसेज वहां से ड्रॉ कर सकते हो। देखो, कोई भी सिस्टम स्टेबल तब होता है स्टेबल तब जब होता वो है उस ऑब्जेक्टिव को फुलफिल कर रहा है जिस ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू के लिए वो बनाया गया है, समझ रहे हो बात? अब तुम्हारा एसी है, सर। अगर एसी तुम्हारी गर्म हवा देना स्टार्ट कर दे, इसका मतलब एसी में कोई प्रॉब्लम है, अनस्टेबल है वो, कुछ उसको चेक कराना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, बताइए। सिंपल यस है, सर जो भी आप डेफिनेशंस बनाते हो कि राइट लेफ्ट हैंड साइड में पोल होना चाहिए, नेचुरल रिस्पॉन्स डीके करना चाहिए, ये तो आपके फिर इन्फ्रेंसिस ड्रॉ किए गए वहां से फाइनल कंक्लूजन में, ठीक है। ओके, ट्रांसफर यस सर फंक्शन यस क्या होता है, डिफाइन ट्रांसफर फंक्शन, डिफाइन ट्रांसफर फंक्शन। सर ट्रांसफर फंक्शन इस कैन बी डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ आउटपुट टू द रेशियो ऑफ इनपुट इन इन एज डोमेन। बस ये डेफिनेशन होता है, सर इनिशियल इट कंडीशन रिप्रेजेंट फ्रॉम जीरो। इट आल्सो रिप्रेजेंट्स कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अ सिस्टम यूजिंग पोल्स
नहीं, एंड जब देयर आप वाज रेशियो ऑफ आउटपुट और इनपुट निकाल रहे हैं तो इनिशियल कंडीशन के ऊपर कोई कंस्टेंट नहीं होता है। सर ट्रांसफर सर इनिशियल कंडीशन से ट्रांसफर फंक्शन में इग्नोर की जाती हैं, हम लोग नहीं लेते हैं। आपके डेफिनेशन में तो ये चीजें नहीं इंक्लूड थी जब आपने डेफिनेशन दिया। यू सिंपली डिफाइंड इज रेशियो ऑफ आउटपुट अपॉन इनपुट। हाँ यस सर। ट्रांसफर फंक्शन इनपुट के ऊपर डिपेंड करता है क्या? ट्रांसफर फंक्शन यस सर। नहीं नो सर, नो सर एक्चुअली नो, बिकॉज ट्रांसफर फंक्शन इज अ सिस्टम कैरेक्टरिस्टिक्स बेसिकली, सो सिस्टम की कैरेक्टरिस्टिक दिखाता है वो नेचुरल अगर रिस्पॉन्स। मैं तुम्हें ट्रांसफर फंक्शन दे दूं तो तुम मुझे क्या क्या चीजें बता सकते हो एज अ डिजाइनर? सर विद रिस्पेक्ट टू कंट्रोल सिस्टम सर, वेदर द सिस्टम इज डैम्पिंग, वेदर द सिस्टम वी कैन टेल द स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स, वी कैन टेल द टाइम कॉन्स्टेंट एंड यस सर, वेयर विल बी द लोकेशन ऑफ पोल्स सर, वी कैन टेल यूजिंग दैट एनी अदर थिंग? सर। स्टेबिलिटी ऑफ द सिस्टम कैन बी डिफाइंड एंड यूजिंग स्टेबिलिटी सर स्टेडी स्टेट ऑल्सो कैन बी डिफाइंड। ओके, आपका ईडीसी भी एक सब्जेक्ट है राइट? फोटो यस सर। कंडक्टिविटी क्या होता है? सर फोटो कंडक्टिविटी इज अ प्रॉपर्टी बेसिकली सीन इन फोटो डायोड विच वर्क अंडर रिवर्स बायस कंडीशन एंड इट्स बेसिक फंक्शन वॉज इट्स बेसिक फंक्शन इज टू जनरेट करेंट विद द हेल्प ऑफ सनलाइट विच इज फॉलिंग ऑन इट्स पी एन जंक्शन सॉरी विच इज फॉलिंग ऑन इन जंक्शन। इसका वोल्टेज करंट कैरेक्टरिस्टिक्स बना सकते हो? यस सर यस। बनाओ। फोटोडायोड की आपने बात की, बनाइए। हाँ जी प्रतीक, बन गया? नहीं प्रतीक बन गया? यस सर। मुझे दिखाई ओके नहीं दे सर, रहा। मुझे ऊपर करो, दिखाई नहीं। नहीं दे रहा। ओके ऊपर सर करो, और ऊपर करो, और ऊपर और करो। ऊपर हाँ करो। ठीक, अब ठीक है। अच्छा, आपने तीन लाइंस बनाई है जो मैं देख रहा हूँ रिवर्स बायस में। इसमें मार्क करो ना कौन सा। ये तीन लाइन आपने बनाई है, नीचे के लिए आपका करंट का मैग्नीट्यूड इंक्रीज हो रहा है राइट? तो ये क्या है, यस सर। मतलब कैसे इंक्रीज हो रहा, क्या वेरी कर रहे हो आप? सर हम लोग इंटेंसिटी ऑफ लाइट सर हम लोग वेरी करेंगे तो सर ये करंट इंक्रीज होगा सर। डार्क करंट क्या होता है? डार्क करंट कौन कौन से फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है इसमें? सर डार्क करंट होता है सर जो कि इनिशियल कंडीशंस में फ्लो कर रहा हो विद जब हम लोग ने कोई सनलाइट नहीं डाली होती है, किस विदाउट किस एनी के ऊपर सनलाइट द डिपेंड करंट करता हो? फ्लो। कौन कौन से फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता हो? सर इट डिपेंड्स ऑन सेमीकंडक्टर प्रॉपर्टीज एंड लाइक इट डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर सर, लाइक डोपिंग डेंसिटी एंड इट कैन ऑल्सो डिपेंड ऑन टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर और सराउंडिंग्स। अच्छा, ये तो आपने बात करा कि आपने लाइट फॉल किया, आपके पास कंडक्टिविटी इंक्रीज हुई। एक हमारे पास आता फोटोवोल्टिक सेल राइट, जिसको हम सोलर सेल भी यस सर। बोल, तो उसका वोल्टेज करंट कैरेक्टरिस्टिक्स बना सकते हो? कहाँ पे काम करता हो, कौन से क्वाड्रेंट में काम करता, क्या वर्किंग प्रिंसिपल है उसका, बताइए। यस सर बना सकते हैं सर। सर तो क्या सर एक इट आप वर्क इन आपने लिखा फोर्थ? हाँ बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए।
आपने यहाँ पे यस दो पॉइंट मार्क किए, एक आपने मार्क करा VOC, एक है ISC। सबसे पहले इनके नाम क्या है? सर, ओपन सर्किट वोल्टेज VOC इज ओपन सर्किट वोल्टेज और ISC इज शॉर्ट सर्किट क्या करंट मतलब, क्या इसका मीनिंग, क्या है इसका इन सर। टर्म वी ऑफ फोटोवोल्टिक सेल? यस सर, सो सर इन टर्म्स ऑफ फोटोवोल्टिक सेल, इट इज द वोल्टेज अक्रॉस द फोटो, इट इज द वोल्टेज जनरेटेड अक्रॉस द सोलर सेल। इट बेसिकली रिप्रेजेंट द वोल्टेज नहीं तो जनरेटेड ओपन अक्रॉस। सर्किट का मतलब, वो तो वी, वो वी तो वोल्टेज हो गया, VOC वो ओपन सर्किट वोल्टेज, पूरा डिफाइन करो उसको। ओके सर, सर इसमें इट इज और द पहले वाले टोटल। में आपने लिखा, इसमें लिखा कि फोर्थ क्वाड्रेंट में ऑपरेट कर रहा है, पहले वाला आपका थर्ड क्वाड्रेंट में ऑपरेट कर रहा है, तो दोनों में क्या डिफरेंस है? दोनों में लाइट ही तो फॉल कर रहे हो आप, तो ऐसा क्या हो गया कि एक फोर्थ क्वाड्रेंट में ऑपरेट करना, वो एक आपका थर्ड क्वाड्रेंट में ऑपरेट करना स्टार्ट हुआ? सर हम लोग एक्चुअली इसमें कोई बायसिंग नहीं करते हैं। वी डू नॉट अप्लाई एनी बायसिंग इन सोलर सोलर सेल, बट वी अप्लाई रिवर्स मतलब आप बायसिंग अगर इन। फोटो डायोड को भी छोड़ दें, उसमें भी बाइसिंग ना करें, तो मतलब उसमें भी ऐसा ही होगा फिर, तो वो डिफरेंस कहाँ पे आता है, वो मेरा क्वेश्चन है। अल्टीमेटली आप फॉल तो अल्टीमेटली लाइट ही कर आप रहे हो ना, क्या कोई मटेरियल लेवल में डिफरेंस है या कुछ और है? सर, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट। ओके प्रतीक, लेट मी गिव अ ब्रीफ अबाउट योर इंटरव्यू। ओके सबसे पहले तो नर्वस नहीं हो, तुम नर्वस क्यों हो रहे हो? सर आई डोंट नो सर, वो हो जाता है सर, जैसे अचानक से कोई चीज पुटअप होती है तो फिर वो माइंड प्रोसेस यही नहीं कर चीज है, पाता सही देखो से। इंटरव्यू का मतलब यही होता है, इंटरव्यू का मतलब ये नहीं होता है कि आपको बेसिकली कि जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो क्वेश्चन आपको एग्जैक्टली वहाँ पूछ, हो सकता है, राइट? इज इट क्लियर और नॉट, राइट? सो यही चीजें यस आपको सर, सबसे लर्निंग लेनी है यहाँ से, कि सबसे पहली चीज तो पूरे पहली इंटरव्यू चीज का मैं पूरे देखूँ कि इंटरव्यू। आपका परफॉर्मेंस, मतलब परफॉर्मेंस तो चलो सेकंड चीज है, आपका जो प्रेजेंस है, आपको स्टार्टिंग से स्टार्टिंग में कॉन्फिडेंस लेवल बहुत था, फिर वो कम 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 होता गया, ये भी एक नेगेटिव समझ रहे हो एस्पेक्ट है आपका। इज इट क्लियर और नॉट? लिख लो इन चीजों को। ओके यस सर, गेटिंग माय पॉइंट? यस सर, तो जब भी आप इंटरव्यू दे रहे हो तो आपको एक चीज ध्यान में आपको रखनी एक है चीज ध्यान में रख। कि कॉन्फिडेंस लेवल आपका सेम रहना चाहिए। दूसरा चीज है, क्रॉस क्वेश्चनिंग होती है तो क्रॉस क्वेश्चनिंग के लिए आपको डिस्कशन करना है। मैंने आपको बार बार बोला है DRDO एक ऐसा इंटरव्यू है जहां पे आंसर से ज्यादा आपकी क्या मैटर करती चीज है, बताइए। सर उस आपका एंड प्रोसेस, रिजल्ट तक पहुंचना। आपकी अप्रोच, आप कैसे पहुंचते हो, जैसे कई क्वेश्चन कंट्रोल में मैंने आपसे पूछे, ट्रांसफर फंक्शन में आप थोड़ा सा नर्वस होकर गलत बोल दिए कि इनपुट के ऊपर डिपेंड करता है, ट्रांसफर फंक्शन का डेफिनेशन अगर आप बिल्कुल कामनेस के साथ बोलते, बिल्कुल करेक्ट डेफिनेशन बोलते, आई एम श्योर अबाउट डेफिनेशन दैट, बोलते आई हैं एम श्योर अबाउट दैट, इज इट क्लियर और नॉट, राइट? तो सर, साथ साथ में मैंने यस आपको यस इनपुट दिया सर, कि क्या उसके प्रॉब्लम आंसर हो सकते हैं। कम्युनिकेशन में आपको वही मैंने VCU को रिलेट करने की कोशिश की, वो रेक्टर डायोड के साथ, देखो चीजें पता हो बट वो रिलेट करनी आनी चाहिए वहां पे, क्लियर और यस नॉट, राइट? और वही चीज EDC में, जैसे आपने, मैंने आपसे पूछा फोटो कनेक्टिविटी क्या होता है, तो आपने फोटो डायोड का टर्म अननेसेसरली बीच में लाया, मैंने आपसे फोटो कनेक्टिविटी पूछा था, आप सिंपल बोलो ना कि सर इट्स अ बेसिकली ऑफ प्रोसेस ऑफ मॉड्यूलेशन ऑफ कनेक्टिविटी ऑफ सेमीकंडक्टर स्पेसिमेन व्हेन वी एक्सपोज इट टू लाइट, सो बिकॉज ऑफ लाइट देयर इज अ ब्रेकेज ऑफ द कोवलेंट बॉन्ड एंड चार्ज पार्टिकल्स आर जनरेटेड एंड वी नो कंडक्टिविटी डिपेंड अपॉन कंसेंट्रेशंस एंड मोबिलिटी एंड कंसेंट्रेशन इंक्रीजिंग, इट मीन्स कंडक्टिविटी विल मॉड्यूलेट। सो होता है, अब आई वॉज नॉट सपोज टू आस्क यू फोटो डायोड एंड फोटो वोल्टिक पार्ट, वो आपने खुद उसमें डाली इनपुट, ठीक है? उससे क्या होता है कई बार हम खुद से ऐसे क्वेश्चन और आंसर बता देते हैं कि जहां पे हमारे लिए स्टक हो जाता सिस्टम, समझ रहे हो बात मेरा यहाँ से, ठीक है? और जब आप एक्सप्लेन कर और रहे जब हो आप आप एक्सप्लेन कर फोटो वोल्टिक और फोटो डायोड को, तो वहां पे थोड़ा सा आप क्लियरली डिस्कस नहीं कर पाए, बिकॉज ये बहुत कॉमनली पूछे आने वाला क्वेश्चन है फोटो वोल्टिक फोटो डायोड वाला। एक बार फोटो वोल्टिक और सोलर सेल को अच्छे से पढ़ लो, उसमें मेरे को थोड़ा सा आपका कंफ्यूजन लगा, इज इट क्लियर और नॉट, राइट? आपने डायग्राम तो यस बनाया, ठीक है, सर, ऑब्वियसली गेट के लिए आपने पढ़ा होगा, सब बच्चे पढ़ते हैं इसको, ठीक है, कि फोर्थ क्वाड्रेंट में बनता है, थर्ड में फोटो डायोड का बनता है, बट व्हाट इज बेसिक डिफरेंस? देखो फोटो वोल्टिक क्या करता है आपके पास, जो आपके पास क्या जनरेट करेगा, वोल्टेज व्हेन एक्सपोज टू लाइट, सिंपल। पहले ब्रीफ सिंपल, डेफिनेशन, पहले ब्रीफ उसके डेफिनेशन। बाद एडवांस में घुसो अंदर, ठीक है? जैसे वो पूछेगा फिर उसके क्रॉस क्वेश्चन का वेट करो, फिर उस अकॉर्डिंग आप आंसर दे सकते हो।
गेटिंग माई पॉइंट ऑर नॉट, राइट? तो सेल्फ कॉन्फिडेंस यस रखो. दूसरा जो आपका प्रोजेक्ट था, रडार स्मार्ट क्लासेस, जो ग्लासेस जो भी था आपका, तो उसमें यस सर, आपको ये क्लियर होना चाहिए कि वो क्यों बनाया गया था, किस विजन के साथ, स्मार्ट किस सेंस में. जब भी हम किसी, अगर मैं बोलूँ स्मार्ट प्रतीक सिंह, तो मतलब नॉर्मल प्रतीक से कुछ डिफरेंट है उसमें. स्मार्ट का मतलब क्या होता, तुम बहुत एफिशिएंटली, बहुत इफेक्टिवली, बहुत स्मार्टली काम कर रहे हो किसी चीज को, एफर्ट्स को कम डाल रहे हो, बट फिर भी आउटपुट आपका फिर सेम आ रहा, रिजल्ट आपका भी सेम आ रहा. तो आउटपुट एक्सटर्नल टूल्स या फिर कोई ना कोई आपने टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करी होगी, तो क्या वो चीज था वो क्लियर होना चाहिए. होता क्या है, जितने भी प्रोजेक्ट में आपके पास कंपोनेंट लगे हो, देखो वो क्या जनरली वैसे पूछते रहते हैं लूप में, टेस्टिफाई करने के लिए कि आपने प्रोजेक्ट किया कि नहीं किया होता. रैंडम क्वेश्चन वो पूछते हैं, जैसे आपने आईआर सेंसर बात करा, आईआर सेंसर के बारे में एग्जैक्ट आपको पैरामीटर पता होने चाहिए. हाँ, ये रेंजेस थे आईआर सेंसर की, ठीक है, हमने ये आईआर डाटा शीट सबकी अवेलेबल है आज की डेट में. तो थोड़ा सा इस चीज का तो ध्यान थोड़ा रखें, सा जो ध्यान रखें सब्जेक्ट आप प्रिपेयर दोस्त। अभी क्या है, लेटेस्ट जो डीआरडीओ के इंटरव्यू चल रहे हैं, जो मैंने रिव्यू लिया है, अब वो फेवरेट सब्जेक्ट से नहीं पूछ रहे हैं, अब वो सभी सब्जेक्ट से पूछ रहे हैं. इज इट क्लियर और नॉट? तो यू नीड टू बी प्रिपेयर. ऐसा नहीं है कि वो आपको, आप बोल रहे हैं कि हाँ मेरा ये फेवरेट सब्जेक्ट है तो उसी में से क्वेश्चन पूछेंगे, ऐसा नहीं हो रहा. अब वो सभी में से क्वेश्चन पूछ रहे, थोड़े थोड़े क्वेश्चन सब में से पूछ रहे हो. इज इट क्लियर और नॉट, राइट? यस सर, अब जैसे फोटो डायोड सर कॉमनली कहाँ यूज होता है, फोटो डायोड आपका कॉमनली यूज होता है एप्लीकेशन सच एज लाइट सेंसर हो गया, ऑप्टिकल कम्युनिकेशन हो गया, सेंसिंग पर्पस के लिए रिसीवर एंड पे, राइट? और जो आपका यस फोटोवोल्टिक सर सेल है वो कहाँ यूज होता है, अगर हम स्मॉल स्केल पे बात करें, इन सोलर सेल, सोलर पैनल टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम द सनलाइट. इज इट क्लियर? बोथ में, दोनों में डिफरेंस है, तो आपको वो व्यू पॉइंट क्लियर जाना चाहिए वहां पे. ओके, एनीथिंग यस सर, ओके एल्स यू वांट टू आस्क? सर। सर जो मैंने प्रोजेक्ट किया स्मार्ट रडार क्लासेस सर, इसको सर स्मार्ट सर का आंसर क्या दे सकता हूँ मैं, क्योंकि मुझे भी देखो इसमें देखो कोई पॉइंट नहीं मिल रहा था। देखो ऐसा है कि जैसे आपने, आप एक काम करना, एक तो मेरे को अपना प्रोजेक्ट का एब्स्ट्रैक्ट भेजना है, पूरा एब्स्ट्रैक्ट होगा ना तुम्हारे पास पड़ा, वो मुझे भेजना. मैं तुम्हें कुछ 8 से 10 क्वेश्चन दे दूंगा कि हाँ ये 8 से 10 क्वेश्चन. देखो प्रोजेक्ट में ना आपको डायरेक्शन होनी चाहिए, पता कि हाँ इसके अराउंड हमें प्रिपेयर करनी चीज है. वैसे तो प्रोजेक्ट फिर बहुत वाइड चला जाता है, ठीक है. yourpdiaelectronics@gmail.com पे आप मेरे को अपना प्रोजेक्ट, yourpdiaelectronics@gmail.com पे अपना प्रोजेक्ट भेजना. एक बार मैं उसका पूरा एब्स्ट्रैक्ट पढ़ूंगा, उसके बाद मैं आपको कुछ 8 से 10 टेंटेटिव क्वेश्चंस बताऊंगा जो कि टिपिकली पूछे जा सकते हैं. गली इज इट पूछे क्लियर? जाते, ओके. अब जैसे बिल्कुल सर, आपने स्मार्ट की ओके बात की, स्मार्ट दो चीजों से होता है, या तो स्मार्ट ये होता है कि देखो अगर मैं एक नॉर्मल ह्यूमन बींग की बात करूं, मेरे लिए स्मार्ट है मतलब कुछ एक्स्ट्रा टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टेक्नोलॉजी होनी चाहिए. अब जैसे आप बात कर रहे हो कि विजुअली इम्पेयर्ड लोगों के लिए, तो उनके लिए ये स्मार्ट बेसिकली है कि ये उनको असिस्ट कर रहा है उनके काम करने में, तो उस तरीके से उनके लिए स्मार्ट हो गया ये. तो मुझे एक बार आपका एब्स्ट्रैक्ट देखना है पूरा कि क्या क्या आपने काम किया, देन आई विल डिस्कस विद यू, राइट? ओके. सर। एक और क्वेश्चन था मेरा, जैसे मैंने इसी प्रोजेक्ट पे सर मैंने एक पेपर भी पब्लिश किया था अपने गुड, कॉलेज में ही सर, तो इसको सर मेंशन करना मतलब सही बिल्कुल. रहेगा? ये आप इंट्रोडक्शन देखो, एक देखो आप इंट्रोडक्शन है कि सर, हाय सर, माय नेम इज प्रतीक सिंह, आई हैव डन माय बीटेक इन इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स व्हाटएवर फ्रॉम दिस इंजीनियरिंग कॉलेज, एंड आई एम ग्रेजुएटेड इन 2021. आफ्टर माई ग्रेजुएशन आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू सर्व कॉग्निजेंट. ओके. और दूसरा चीज, आपने स्टार्टिंग में बोला था कि सर मेरा रिसर्च में इंटरेस्ट था, ईडीसी में इंटरेस्ट था, इसलिए मैंने गेट का पेपर कॉम्पिटेटिव, वो कोई सेंस नहीं बनता है, राइट? इज इट क्लियर? आप सिंपल बोल सकते हैं कि सर आई ऑलवेज वाज इंटरेस्टेड इन परस्यूइंग माय करियर विद माय रिसर्च करियर ऑर्गेनाइजेशन, एंड फॉर दैट आई नीड टू राइट अ गेट एग्जाम टू एंटर, राइट? सो गेट इज अ नेशनल लेवल एग्जाम, एंड आई रोट द गेट एग्जाम, एंड आई रिजाइन माई जॉब फॉर दैट बिकॉज माई लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव वॉज नॉट दैट पर्टिकुलर जॉब वॉट आई वॉज डूइंग, बट आई ज्वाइन दैट जॉब जस्ट फॉर द एक्सपोजर बिकॉज इन बीटेक वाइल डूइंग द इंजीनियरिंग वी डोंट गेट दैट मच प्रोफेशनल एंड बेसिकली प्रैक्टिकल एक्सपोजर, राइट? सो आई वॉन्ट टू टेक दैट एक्सपोजर टेक ऑल्सो, दैट एक्सपोजर एंड यू नो ऑल्सो। इट वॉज रियली अ ग्रेट हैंडफुल एक्सपोजर इन 1.5 ईयर ऑफ माई बिगिनिंग डेज. देन आई डिसाइडेड नाउ इट्स हाई टाइम आई नीड टू फोकस एंड स्टार्ट वर्किंग ऑन माई लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव, राइट? सो फॉर दैट आई टुक आई पुट ऑन माई पेपर एंड रेजिग्नेशन फ्रॉम माई ऑर्गेनाइजेशन एंड स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द नेशनल लेवल कम्पिटेटिव एग्जाम गेट एग्जाम, एंड आई परफॉर्म रियली वेल इन दैट, एंड बिकॉज ऑफ दिस टू आई एम सिटिंग हियर. आपको ये सब बोलने की जरूरत नहीं है कि मेरे को ईडीसी ये वो सब करना, तो बहुत स्पेसिफिक हो जाता है, ठीक है, राइट? ओके ओके okay. सर, ओके सर। ओके प्रतीका, थैंक यू. हाँ सर सर एक और डाउट था मेरा, जैसे आपने बताओ. सर बोला कि आप अभी इंटरेक्ट कर रहे हैं जो डीआरडीओ देके आ रहे हैं इंटरव्यू सर, एनी सर पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स लाइक दे आर इंटरेस्टेड इन आस्किंग देखो क्वेश्चंस फ्रॉम? कम्युनिकेशन तो आपसे पूछेंगे पूछेंगे, क्या है, देखो कुछ चीजें होती है ऑर्गेनाइजेशन में, दो चीजें होती है, एक होता है कि तुम्हें क्या आता है, एक होता है उनकी तुमसे क्या रिक्वायरमेंट है, एटलीस्ट वो जरूर पूछेंगे पूछेंगे.
तीन से चार क्वेश्चन तो कम्युनिकेशन के डालेंगे डालेंगे आपसे, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलूंगा अगर कम्युनिकेशन थोड़ा सा ओवरव्यू ले लो एक बार, आई एम नॉट सेइंग गो इनटू डेप्थ, राइट, तीन से चार सब्जेक्ट में डेप्थ में जाओ, बट ओवरव्यू ले लो कम्युनिकेशन का, जैसे CDF क्या होता है, PDF क्या होता है, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, रैंडम वेरिएबल्स क्या होता है, राइट, EV बाई N नॉट रेशियो क्या होता है, चैनल कैपेसिटी कैसे निकालते हैं, चैनल कैपेसिटी बैंडविड्थ का क्या रेशियो होता है, एटलीस्ट गो थ्रू दीज, राइट सर। एनी अदर सब्जेक्ट? सो अपार्ट फ्रॉम दिस, इफ यू आर नॉट कंफर्टेबल विद रडार, डोंट टच इट। If you have some good hand over the antenna part, EMFT में, तो EMFT electromagnetic wave and what is the polarization concept, why we use the polarization concept and basic of antenna, right? At least directivity, directive gain, these kind of question, okay? Okay sir, okay. Okay Pratik, all the best. Okay, thank you sir.